हेलो दोस्तों, ये देखिए हमारे पास इंजेक्टर आए थे एसेंट के। और आप देख सकते हो इसमें मेन और रिटर्न दोनों मेन है। अब ये देखिए आप, हमारी जो बैक लीकेज है वो कितनी आ रही है। अपना 73.5 इसकी रिटर्न है। और दूसरा, इसमें गाड़ी में प्रॉब्लम है जय ओवर रेस होने की। बीच बीच में इसका एक्सीलेटर जो पैडल है वो ओवर ओवर स्पीड करता है। तो दूसरा, इसमें साउंड बहुत ज़्यादा है और पिकअप लो है और ब्लैक स्मोक की दिक्कत है। हमने इसको इंजेक्टर को चेक किया, आप देख सकते हो जो इसमें प्रॉब्लम है ये आपके सामने है। इसमें जो रिटर्न क्वांटिटी ज़्यादा है। ये देख सकते हो दोस्तों आप, इसमें जो दो हमारे स्टेप हैं, बैक लीकेज और VL, जो ये प्रॉब्लम है नॉकिंग साउंड की, इसकी प्रॉब्लम से ही आती है। तो हमने जो ये इंजेक्टर रिपेयर किए, आपको उसके बारे में अगले वीडियो दिखाएंगे। हेलो दोस्तों, ये देख सकते हो हमने इस इंजेक्टर को रिपेयर करके मशीन पे टेस्टिंग के लिए लगाया। और दो, आप देख सकते हो इसकी जो रिटर्न वैल्यू है वो आपको दिख जाएगी कितनी आ रही है और कैसे आपने करना है, उसके बारे में भी हम नेक्स्ट में बताएंगे। ये देख सकते हो दोस्तों आपके सामने, जो हमारा पहले इंजेक्टर में जो दिक्कत आ रही थी वो हमने दूर कर दी है। और आप देख सकते हो इसकी मैन और VL और बैक लीकेज, मेन TL LL, आप VL, और आपके सामने ये इंजेक्टर बिल्कुल तरह से ओके हो गया है। और हम आपको गाड़ी के साउंड भी दिखाएंगे। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और हेलो दोस्तों, ये देख सकते हैं हमने इंजेक्टर भाई साहब के रिपेयर किए, तो बिल्कुल टेस्टिंग बिल्कुल ओके है। और अब हम गाड़ी में इसकी फिटमेंट करेंगे, फिर आपको इसके बारे में बताएंगे कि हमने कैसे कैसे इनको रिपेयर किया। हेलो दोस्तों, ये देख सकते हो हमारे पास ये गाड़ी आई थी, हमने इसके आपके इंजेक्टर के बारे में बताया और इसमें जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। आप देख सकते हो ये एसेंट गाड़ी है और हमने इसमें जो इंजेक्टर लगाए, गाड़ी की प्रॉब्लम बिल्कुल ओके। साउंड भी चेक कराएंगे आपको। तो हमारे पास आने के जब भी काम करवाना हो तो ये हमारा पता है, आप एक बार नोट कर सकते हो। तो दोस्तों मेरा नाम करो सर जी स्टार्ट। ये आप देख सकते हो हमारे पास एसेंट आई थी, तो अब इसका साउंड चेक कर सकते हो। जैसे कि आप देख रहे हो गाड़ी में पहले बीच में ही एंटिंग करती थी, तो अब ऐसा कुछ नहीं है। सर की जो प्रॉब्लम थी सर आपको बताएंगे कि। हेलो दोस्तों, मेरा नाम पंकज सिंह है, मैं भारतीय स्टेट बैंक में फुटबॉल काउंसिलर हूँ। और मैं मनोज शर्मा जी को जानता था, उनके बिहार पे मैं यहाँ इंजेक्टर को दिखा
दिखाना आया। और भाई जी मिले नरेंद्र कुमार जी, जो कि बहुत इन्होंने दिलचस्पी से पूरे 1.5 घंटे लगा के मेरे इंजेक्टर और गाड़ी को सही करा है। मैं सभी भाइयों से कहना चाहता हूँ, इनकी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, और यार अपने भाइयों को आगे बढ़ाओ जो बेचारे इतने दिल से और मेहनत से हमारे लिए काम करते हैं। सो गुड लक भाई जी, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं इस प्रॉब्लम से इतना परेशान था कि मैं आपको क्या बताऊँ, है ना, लेकिन अभी दिल इंजन भी करवा दिया है। हाँ, इसका इंजन तक करवा दिया आवाज़ के चक्कर से। तो अब गाड़ी बिल्कुल ओके हो चुकी है। और थैंक यू। आवाज़ ही चेंज हो गई पूरी तो।